वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना क्योंकि जो मैं पी रही हूँ उसमें एक बहुत ही स्पेशल इंग्रेडिएंट्स पड़ा हुआ है जिसकी वजह से ये बहुत फ़ायदेमंद है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का तहे दिल से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पूजा बातें ज्ञान की में। दोस्तों, मौसम चेंज हो रहा है, वेदर चेंज हो रहा है और वेदर चेंज होने के साथ साथ लोगों को सर्दी ज़ुकाम जैसी परेशानियां भी अब आ रही हैं और जिसकी वजह से लोग थोड़ा परेशान भी हो रहे हैं क्योंकि कोरोना टाइम, जैसा कि आप सब जानते हैं कि कोरोना टाइम में सर्दी ज़ुकाम और खांसी हो जाए तो लोगों की तो टेंशन बढ़नी लाजमी है। तो ऐसे में क्या किया जाए? ऐसे में आप लोग डॉक्टर्स के पास जाने से भी थोड़ा घबराते हैं कि डॉक्टर्स कहीं कोविड का टेस्ट ना कराने लगे। और कोविड का टेस्ट तो आप जानते हो बहुत ही मुश्किल काम है उसका कराना। तो अगर आप स्टार्टिंग स्टेज की जो खांसी सर्दी ज़ुकाम आज के इस वेदर में हो रहे हैं उसको कैसे सही किया जा सकता है, क्योंकि एक घरेलू नुस्खा आजमाया। और घरेलू नुस्खा क्या था? एक बहुत ही बेहतरीन काढ़ा। काढ़ा का नाम सुनते ही आप लोग को लगने लगता होगा कि अरे काढ़ा तो मतलब कॉमन है, सब लोग पीते हैं। बट ये जो मैं काढ़ा आपको बता रही हूँ ना, ये बहुत ही स्पेशल काढ़ा है और इसको पीते ही आपकी जो सर्दी ज़ुकाम खांसी जो भी आपको स्टार्टिंग का स्टेज जो भी आपके हो रहा है, रनी नोज़ हुआ, बलगम वाली खांसी हुई, छींकें आना हुई, वो सब सिर्फ और सिर्फ 2 दिन, सिर्फ और सिर्फ 2 दिन में ख़त्म। सीरियसली ट्रस्ट में, आप मुझ पे ट्रस्ट करके देखिए और ये काढ़ा बना के पी के देखिए। और अगर आपके घर में भी किसी को ये शिकायत है सर्दी ज़ुकाम खांसी की, तो उन्हें भी ये काढ़ा पिला के देखिए। ट्रस्ट में गाइस, आपकी खांसी सर्दी ज़ुकाम आपको जो भी प्रॉब्लम है इससे रिलेटेड वो सब छूमंतर हो जाएगी। तो वो काढ़ा क्या है, चलिए आइए मेरे किचन में और मैं आपको दिखाती हूँ कि वो काढ़ा बनता कैसे है और उसको बनाने के बाद आप कितने टाइम तक उसको पी सकते हैं और कितनी मात्रा में आपको लेना है। तो चलिए आइए उस काढ़े को बना के दिखाते हैं। दोस्तों, काढ़े में पड़ेगा दालचीनी, बड़ी इलायची, लौंग, काली मिर्च, अजवाइन, सफ़ेद वाला नमक है, अदरक और तुलसी का पत्ता और 1 गिलास पानी। मैंने बड़े वाले कप से पानी लिया है जो कि 1 गिलास का ही होता है उसका मेज़रमेंट। तो 1 कप पानी को आप उबलने को रख दीजिए, उसमें दालचीनी और तुलसी का पत्ता भी डाल दीजिए और बाकी जितनी भी सामग्रियाँ उन सबको कूट लीजिए। ठीक है, कूटने के बाद आप उन सबको फ्राई पैन में डाल दीजिए। नमक को भी ज़रूर डाल दीजिएगा साथ में। जब उसमें उबाल आ जाए तो उसमें नमक ऐड कर दीजिए और नमक के बाद जो एक मेन इंग्रेडिएंट है वो क्या है? वो है हल्दी। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास मालाबार हल्दी है ना तो चांदी और अगर नहीं है तो आप घर में यूज़ होने वाला नॉर्मल हल्दी भी इस्तेमाल करिए। हल्दी ही इसमें सबसे अच्छा इंग्रेडिएंट जिसकी वजह से आपकी सर्दी ज़ुकाम में बहुत राहत मिलती है। अब ये जब 10 मिनट बाद पक जाए अच्छे से तो फिर इसको छान लीजिए और तैयार है। तो गाइज़, देखा आपने ये काढ़ा बनाना कितना आसान है। सिर्फ़ और सिर्फ 10 मिनट में ये काढ़ा तैयार हो जाता है। बस जो सामग्रियाँ मैंने इसमें इस्तेमाल की हैं वो सभी सामग्री आपके किचन में उपलब्ध होनी चाहिए। अगर नहीं है तो प्लीज़ मंगवा लीजिए, ख़रीद लाइए बाज़ार से। क्योंकि अगर आपको घर बैठे अपनी सर्दी ज़ुकाम खांसी से छुटकारा पाना, वो भी सिर्फ़ और सिर्फ 2 दिन में, सीरियसली सिर्फ 2 दिन में, तो आप प्लीज़ वो सब सामग्रियाँ अपने नियर बाय मार्केट से अपनी परचेज़ कर लीजिए और मस्त मस्त टेस्टी काढ़ा बनाइए। और अगर हाँ, अगर आपको जैसे लाइक इतने सारे मसाले डालने के बाद थोड़ा कड़वा सा लगे या काढ़ा पीना जैसे कुछ लोग को होते हैं अच्छा नहीं लगता है, तो आप इसमें गुड़ या शहद का इस्तेमाल कर लीजिए थोड़ा सा चीनी का टेस्ट लाने के लिए। चीनी मत डालिएगा, शहद या गुड़ डाल लीजिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और हल्दी, हल्दी जो इसमें मेन इंग्रेडिएंट्स था उसकी वजह से ही, सिर्फ और सिर्फ हल्दी की वजह से। और अगर आपके पास मालाबार हल्दी है ना, तो ट्रस्ट में 2 दिन क्या 1 दिन में आपकी सर्दी ज़ुकाम सही हो जाएगी। तो मालाबार हल्दी अगर आपको मिल जाए तो वो यूज़ करिए। अदरवाइज़ आप घर में जो आपकी हल्दी यूज़ होती है आप वो से भी यूज़ कर सकते हैं। वही सबसे मेन इंग्रेडिएंट्स था इस काढ़े में, उसकी वजह से ही ये जो हमारी सर्दी ज़ुकाम आज के वेदर में हो रही है वो 2 दिन में
बिल्कुल चुटकी बजाते ही गायब हो जाएगी। और इस काढ़े का इस्तेमाल हमें कब कब करना है, इस काढ़े का इस्तेमाल अगर आप 3 टाइम कर सके तो बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं कर पा रहे हैं तो बस आप दोपहर में कर लीजिए या सुबह आपको टाइम मिलता है तो कर लीजिए। तो दोपहर और रात में सोने से पहले, खाना खाने के बाद आप रात में सोने से पहले कर लीजिए, और दोपहर में अगर आप कर सकते हैं या सुबह कर सकते हैं तो 2 से 3 टाइम आप इस काढ़े का इस्तेमाल करिए। देखिएगा 2 दिन में गायब। ट्रस्ट मी गाइस, मैंने इसे ट्राई किया है और अभी रिसेंटली मुझे खांसी सर्दी जुकाम हुई थी, तो मैंने सोचा कि मैं क्यों ना अपनी जो एक्सपीरियंस हुई इसको पी के उसको मैं आप लोगों से शेयर करूं। तो बस मैंने शेयर कर दिया। नाउ इट्स अप टू यू कि आप लोग इसे पी कर अपनी सर्दी जुकाम खांसी को सही करते हो, यानी चीयर्स। ओके सो गाइज, ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा चैनल, और नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात करूंगी। तब तक के लिए काढ़ा पी के आते हुए, ओके नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात करती हूँ। बाय बाय, लव यू ऑल।